अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं कसूर के बाजार में और ये कसूर का बाजार है और यहाँ पे एक मशहूर दुकान है नादिर गुजर कसूरी फलूदा जिसकी धूमधाम है बड़ी। तो आज हम यहाँ पे पहुंचे हैं और यहाँ पे बड़ी सारी चीजें ना कि सिर्फ फलूदा है बल्कि और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। देखिए जिन्होंने ये मटके रखे हुए हैं और इनका एक अलग से स्टाइल है फलूदे का, ये देखें। और इस साइड पे माशाल्लाह ये फलूदे की वैरायटी है और उसके साथ साथ ये देखें मीठा पड़ा हुआ है और उसके अलावा वो शायद राबड़ी पड़ी हुई है और उसके साथ ये सेवियां और इतनी माशाल्लाह नफासत के साथ ये बनाई गई है। आप देखें, देखने में ही बड़ा अच्छा लग रहा है और आपके मुंह में यकीनन पानी आ रहा होगा। तो आप जब भी आए कसूर में विजिट करें तो इधर फलूदे वाली शॉप पे लाजमी आइएगा। ये मटके वाला फलूदा आप मटके में भी लेके खा सकते हैं अगर आप ज्यादा लोग हैं। वैसे आपको यहाँ पे प्याले में मिलेगा तो काफी रश होता है आम टाइम में।